उर्वशी रामधारी सिंह दिनकर जी। प्रथम अंक। राजा पुरूरवा की राजधानी प्रतिष्ठानपुर के समीप एकांत पुष्पक कानन शुक्ल पक्ष की रात नटी और सूत्रधार चांदनी में प्रकृति की शोभा का पान कर रहे हैं। सूत्रधार। नीचे पृथ्वी पर वसंत की कुसुम विभा छाई है। ऊपर है चंद्रमा द्वादशी का निर्मेद गगन में। खुली नीलिमा पर विकीर्ण तारे यो दीप रहे हैं। चमक रहे हो नील चीर पर बूटे जो चांदी के। या प्रशांत निसीम जल्दी में जैसे चरण चरण पर नील वारी को फोड़ ज्योति के दीप निकल आए हो। नटी कहती है, इन दीपों के बीच चंद्रमा मंद मंद चलता है। मंद मंद चलती है नीचे वायु श्रांत मधुवन की। मद विभल कामना प्रेम की मानो अलसाई सी। कुसुम कुसुम पर विरम मंद मधुगति में घूम रही हो। सूत्रधार कहते हैं, सारी देह समेट निबिड़ आलिंगन में भरने को गगन खोलकर बाह विशुद्ध वसुधा पर झुका हुआ है। नटी। सुख की सुगंभीर वेला मादकता की धारा में समाधिस्थ संसार अचेतन बहता सा लगता है। सूत्रधार। स्वच्छ कौमुदी में प्रशांत जगती यो धमक रही है। सत्य रूप तज कर जैसे हो समा गई दर्पण में। शांति शांति सब और मंजू मानो चंद्रिका मुकुर में। प्रकृति देख अपनी शोभा अपने को भूल गई हो। ऊपर आकाश में रचनाओं और नुपुरों की ध्वनि सुनाई देती है। बहुत सी अप्सराएं एक साथ नीचे उतर रही हैं। नटी। नटी कहती है, शांति शांति सब और, किंतु यह कणन कणन स्वन कैसा। अतल व्योम उर में ये कैसे नुपुर झनक रहे हैं। उगी कौन सी विभा इंदु की किरणें लगी लजाने। ज्योत्सना पर यह कौन अपर ज्योत्सना छाई जाती है। कल कल करती हुई सलील सी गाती धूम मचाती अंबर से ये कौन कनक प्रतिमाएं उतर रही है। उड़ी आ रही छुट कुसुम वल्लियां कल्पकानन से। या देवों की वीणा की रागिनियां भटक गई है। उतर रही है ये नूतन पंक्तियां किसी कविता की नई अर्जियों सी समाधि के झिलमिल अंधियारे में। या वसंत के सपनों की तस्वीरें घूम रही है तारों भरे गगन में फूलों भरी धरा के भ्रम से। सूत्रधार। लो, पृथ्वी पर आ पहुंची ये सुषमाएं अंबर की। उतरे हो जो गुच्छ गीत गाने वाले फूलों के। पद निक्षेपों में बल खाती है भंगिमा लहर की। सजल कंठ से गीत हंसी से फूल झरे जाते हैं। तन पर भीगे हुए वसन है किरणों की जाली के। पुष्प रेणु भूषित सबके आनंद यो दमक रहे हैं। कुसुम बन गई हो जैसे चांदनियां सिमट सिमट कर। नटी। फूलों की सखियां है या विधु की प्रेयसियां है। सूत्रधार। नहीं चंद्रिका नहीं, न तो कुसुमों की सहचारियां है। ये तो शशधर के प्रकाश में फूलों पर उतरी है। मनमोहिनी अभुक्त प्रेम की जीवित प्रतिमाएं हैं। देवों की रण क्लांति मदिर नयनों से हरने वाली
स्वर्गलोक की अप्सरिया कामना काम के मन की नटी, पर सुरपुर को छोड़ आज ये भू पर क्यों आई है सूत्रधार। यो ही किरणों के तारे पर चढ़ी हुई क्रीड़ा में इधर उधर घूमते कभी भू पर कभी आ जाती है। या संभव है कुछ कारण भी हो इनके आने का, क्योंकि मर्त्य तो अमरलोक को पूर्ण मान बैठा है, पर कहते हैं स्वर्गलोक भी सम्यक पूर्ण नहीं है। पृथ्वी पर है चाह प्रेम को स्पर्श मुक्त करने की, गगन रूप को बाहों में भरने को अकुलाता है। गगन भूमि दोनों अभाव से पूरित है, दोनों के अलग अलग है प्रश्न और है अलग अलग पीड़ाएं। हम चाहते तोड़कर बंधन उड़ना मुक्त पवन में, कभी कभी देवता देह धरने को अकुलाते हैं। एक स्वाद है त्रिदिव लोक में, एक स्वाद वसुधा पर। कौन श्रेष्ठ है कौन हीन यह कहना बड़ा कठिन है। जो कामना खींच कर नर को सुरपुर ले जाती है, वही खींच लाती है मिट्टी पर अंबर वालों को। किंतु सुने भी तो ये परियां बातें क्या करती है। नटी और सूत्रधार वृक्ष की छाया में जाकर अदृश्य हो जाते हैं। अप्सराएं पृथ्वी पर उतरती हैं तथा फूल, हरियाली और झरनों के पास घूमकर गाती और आनंद मनाती हैं। परियां का समवेत गान। फूलों की नाव बहाओरी, यह रात रूपहली आई। फूटी सुधा सलील की धारा, डूबा नभ का कुल किनारा। सजल चांदनी की सुमद लहरों में तैर नहाओरी, यह रात रूपहाली आई। मही सुप्त निश्चेत गगन है, आलिंगन में मौन मगन है। ऐसे में नभ से आशंक अवनी पर आओ आओ री, यह रात रूपहली आई। मुदित चांद की अलके चूमो, तारों की गलियों में घूमो। झूलो गगन हिंडोरे पर, किरणों के तार बढ़ाओ रे, यह रात रूपहली आई। सहजन्या। धूली चांदनी में शोभा मिट्टी की भी जगती है। धूली चांदनी में शोभा मिट्टी की भी जगती है। कभी कभी यह धरती भी कितनी सुंदर लगती है। जी करता है यही रहे, हम फूलों में बस जाए। रंभा। दूर दूर तक फैल रही दूबों की हरियाली है। बिछी हुई इस हरियाली पर शबनम की जाली है। जी करता है इन शीतल बूंदों में खूब नहाए। मेनका। आज शाम से ही हम तो भीतर से हरी हरी हैं। लगता है आकंठ गीत के जल से भरी भरी है। जी करता है फूलों को प्राणों का गीत सुनाओ। समवेत गान। हम गीतों के प्राण सघन, छन छुम छनन छनन छुम छनन छनन। बजा व्योम वीणा के तार, भरती हम नीली झंकार। सिहर सिहर उठती त्रिभुवन, छुम छनन छनन छुम छनन छनन। सपनों की सुषमा रंगीन, कलित कल्पना पर उड्डीन। हम फिरती है भवन भवन, छुम छनन छनन छुम छनन छनन। हम अभुक्त आनंद हिलोर, भींगो भूमि अंबर के छोर। बरसाती फिरती रसकन, छुम छनन छनन छुम छनन। रंभा। बिछा हुआ है जाल रश्मि का, मही मग्न सोती है।
अभिस्मृति को देख स्वर्ग को भी ईर्ष्या होती है। मेनका, कौन भेद है, क्या अंतर है धरती और गगन में? उठता है यह प्रश्न कभी रंभे तेरे भी मन में? रंभा, प्रश्न उठे या नहीं, किंतु प्रत्यक्ष एक अंतर है। मर्त्यलोक मरने वाला है, पर सुरलोक अमर है। अमिट स्निग्ध निर्घुम शिखा सी देवों की काया है। मर्त्यलोक की सुंदरता तो क्षण भर की माया है। मेनका, पर तुम भूल रही हो रंभे नश्वरता के वर को। भू को जो आनंद सुलभ है, नहीं प्राप्त अंबर को। हम भी कितने विवश गंध पीकर ही रह जाते हैं। स्वाद व्यंजनों का न कभी रसना से ले पाते हैं। हो जाते हैं तृप्त पान कर, स्वर मधुरी श्रवण से। रूप भोगते हैं मन से, या तृणा भरे नयन से। पर जब कोई ज्वार रूप को देख उमड़ आता है, किसी अनिर्वचनीय क्षुधा में जीवन पड़ जाता है। उस पीड़ा से बचने की तब राह नहीं मिलती है। उठती जो वेदना यहाँ खुलकर न कभी खिलती है। किंतु मर्त जीवन पर ऐसा कोई बंध नहीं है। रुके गंध तक वहाँ प्रेम पर यह प्रतिबंध नहीं है। नर के वश की बात देवता बने कि नर रह जाए। नर के वश की बात देवता बने कि नर रह जाए। रुके गंध पर या बढ़कर फूलों को गले लगाए। पर सूर बने मनुज भी वे यह स्वत्व न पा सकते हैं। गंधों की सीमा से आगे देव न जा सकते हैं। क्या है यह अमरत्व? समीरों सा सौरभ पीना है। मन में घूम समेट शांति में युग युग तक जीना है। मन में धूम समेट शांति में से युग युग तक जीना है। पर सोचो तो मर्त्य मनुज कितना मधुरस पीता है। 2 दिन ही हो, पर कैसे वह धधक धधक जीता है। इन ज्वलंत वेगों के आगे मलिन शांति सारी है। क्षण भर की उन्मद तरंग पर चीरता बलहारी है। सहजन्या, साधु साधु मेनके, तुम्हारा भी मन कहीं फंसा है। मिट्टी का मोहन कोई अंतर में आन बसा है। तुम भी हो बन गई महितल, पर रूप सी किसी की। किन्हीं मर्त्य नयनों की रस प्रतिमा, उर्वशी किसी की। सखी, उर्वशी सी तुम भी लगती कुछ मदमाती हो। मृत्यु की महिमा तुम भी तो उसी तरह गाती हो। रंभा, अरे ठीक तूने सहजन्य अच्छी याद दिलाई। आज हमारे साथ यहाँ उर्वशी नहीं क्यों आई? सहजन्या, वाह, तुम्हें ही ज्ञात नहीं है कथा प्राण प्यारी की। तुम्ही नहीं जानती प्रेम की व्यथा दिव्य नारी की। नहीं जानती हो कि एक दिन हम कुबेर के घर से लौट रही थी, जब इतने में एक दैत्य ऊपर से टूटा लुब्ध शेनसा हमको त्रास अपरिमित देकर और तुरंत उड़ गया उर्वशी को बाहों में लेकर। रंभा, बाहों में ले उड़ा? अरे आगे की कथा सुनाओ।
सहजन्या, यही कि हम रो उठी, दौड़कर कोई हमें बचाओ। रंभा, तब क्या हुआ? सहजन्या, पुकार हमारी सुनी एक राजा ने, दौड़ पड़े वे सदैव उर्वशी को अविलंब बचाने, और उन्हीं नरवीर नृपति के पौरुष से, भुजबल से मुक्त हुई उर्वशी हमारी उस दिन काल कवल से। रंभा, ये राजा तो बड़े वीर हैं। सहजन्या, और परम सुंदर भी, ऐसा मनोमुग्धकारी तो होता नहीं अमर भी। और परम सुंदर भी, सहजन्या कहती है, और परम सुंदर भी, ऐसा मनोमुग्धकारी तो होता नहीं अमर भी। इसलिए तो सखी उर्वशी उषा नंदन वन की, सुरपुर की कौमुदी, कलित कामना इंद्र के मन की, सिद्ध विरागी की समाधि में राग जगाने वाली, देवों के शोणित में मधुमय आग लगाने वाली, रति की मूर्ति, रमा की प्रतिमा, तृषा विश्वमय नर की, विधु की प्राणेश्वरी, आरती शिखा काम के कर की, जिसके चरणों पर चढ़ने को विकल व्यग्र जन जन है, जिस सुषमा के मदिर ध्यान में मगन मुग्ध त्रिभुवन है, पुरुष रत्न को देख न वह रह सकी आप अपने में, डूब गई सुरपुर की शोभा मिट्टी के सपने में, प्रस्तुत है देवता जिसे सब कुछ देकर पाने को, स्वर्ग कुसुम वह स्वयं विकल है वसुधा पर जाने को। रंभा कहती है, सो क्या अब उर्वशी उतर कर भू पर सदा रहेगी? निरी मानवी बनकर मिट्टी की सब व्यथा सहेगी? सहजन्या कहती है, सो जो हो, पर प्राणों में उसके जो प्रीति जगी है, अंतर की प्रत्येक शिरा में ज्वाला जो सुलगी है, छोड़ेगी वह नहीं उर्वशी को अब देव निलय में, ले जाएगी खींच उसे उस नृप के बाहुवलय में। रंभा कहती है, ऐसा कठिन प्रेम होता है? सहजन्या कहती है, इसमें क्या विस्मय है? कहते हैं धरती पर सब रोगों से कठिन प्रणय है। लगता है यह जिसे उसे फिर नींद नहीं आती है। दिवस रुदन में, रात आह भरने में कट जाती है। मन खोया खोया, आंखें कुछ भरी भरी रहती हैं। भीगी पुतली में कोई तस्वीर खड़ी रहती है। सखी उर्वशी भी कुछ दिन से है खोई खोई सी, तन से जगी स्वप्न के कुंजों में मन से सोई सी, खड़ी खड़ी अनमनी तोड़ती हुई कुसुम पंखड़ियाँ, किसी ध्यान में पड़ी गवा देती घड़ियाँ, पर घड़ियों पर घड़ियाँ, द्रुग से झरते हुए अश्रु का ज्ञान नहीं होता है। आया गया कौन इसका कुछ ध्यान नहीं होता है। मुख सरोज मुस्कान बिना अभावहीन लगता है। भुवन मोहिनी श्री का चंद्रानन मलिन लगता है। सुनकर जिनकी झमक स्वर्ग की तंद्रा फट जाती थी, योगी की साधना सिद्ध की नींद उचट जाती थी, वे नुपुर भी मौन पड़े हैं। निरानंद सुरपुर है, देव सभा में लहर लास्य की अब वह नहीं मधुर है। क्या होगा उर्वशी छोड़
जब हमें चली जाएगी। रंभा कहती है, स्वर्ग बनेगा मही, मही तब सुरपुर हो जाएगी। सहजन्य, पर हम परियों का इतना भी रोना क्या, किसी एक नर के निमित्त इतना धीरज खोना क्या। हम भी है मानवी की जो ही प्रेम उठे रुक जाए। हम भी है मानवी कि जो ही प्रेम उगे रुक जाए। मिले जहाँ भी दान हृदय का, वही मग्न झुक जाए। प्रेम मानवी की निधि है, अपनी तो वह क्रीड़ा है। प्रेम मानवी की निधि है, अपनी तो वह क्रीड़ा है। प्रेम हमारा स्वाद, मानवी की अकुल पीड़ा है। जन्मी हम किस लिए, मोद सबके मन में भरने को। किसी एक को नहीं मुग्ध जीवन अर्पित करने को। सृष्टि हमारी नहीं संकुचित किसी एक आनंद में। किसी एक के लिए सुरभि हम नहीं संजोती तन में। खल खल कर वह बह रहा मुक्त जो, खल खल कर बह रहा मुक्त जो, कुलहीन वह जल है, किसी गेह का नहीं दीप जो। हम वही द्युति कोमल है, रचना की वेदना जगा जग में उमंग भरती है। कभी देवता कभी मनुज का आलिंगन करती है, पर यह परिरंभण प्रकाश का मन का रश्मि रमण है। गंधों के जग में दो प्राणों का निर्मुक्त भ्रमण है। सच है कभी कभी तन से भी मिलती रागमयी हम। कनक रंग में नर को रंग देती अनुरागमयी हम। अनुरागमयी हम। कनक रंग में नर को रंग देती अनुरागमयी हम। देती मुक्त उड़ेल अधर मधु ताप तप्त अधरों में। मुख से देती छोड़ कनक कलशों की उष्ण करों में। पर यह तो रसमय विनोद है, भावों का खिलना है। तन की उद्वेलित तरंग पर प्राणों का मिलना है। रचना की वेदना जगाती, पर न स्वयं रचती हम। रचना की वेदना जगाती, पर न स्वयं रचती हम। बंधकर कहीं विविध पीड़ाओं में, न कभी पचती हम। हम सागर आत्मजा, सिंधु सी ही असीम उच्छल है। इच्छाओं की अमित तरंगों से झंकृत चंचल है। हम तो है अप्सरा, पवन में मुक्त विहरने वाली। गीत नाद सौरभ सुवास से सबको भरने वाली। अपना है आवास, न जाने कितनों की चाहों में। कैसे हम बंध रहे किसी भी नर की दो बाहों में। और उर्वशी जहाँ वास करने पर आन तुली है, उस धरती की व्यथा अभी तक उस पर नहीं खुली है। सहजन्या कहती है, कौन व्यथा उर्वशी भला पाएगी भू पर जाकर। सुख ही होगा उसे वही प्रियतम को कंठ लगाकर। रंभा कहती है, सो सुख तो होगा, परंतु यह मही बड़ी कुत्सित है, जहाँ प्रेम की मादकता में भी यातना निहित है। नहीं पुष्प ही अलम, वहाँ फल भी जनना होता है। जो भी करती प्रेम, उसे माता बनना होता है। और मातृपद को पवित्र धरती यद्यपि कहती है, पर माता बनकर नारी क्या क्लेश नहीं सहती है। तन हो जाता है शिथिल, दान में यौवन गल जाता है। ममता के रस में प्राणों का वेग पिघल जाता है,
रुक जाती है राह स्वप्न जग में आने जाने की, फूलों में उन्मुक्त घूमने की, सौरभ पाने की। मेघों में कामना नहीं उन्मुक्त खोल करती है, उन्मुक्त खेल करती है। प्राणों में फिर नहीं इंद्रधनुषी उमंग भरती है। रोग शोक संताप जरा सब आते ही रहते हैं, पृथ्वी के प्राणी विषाद नहीं पाते ही रहते हैं। पृथ्वी के प्राणी विषाद नित पाते ही रहते हैं। अच्छी है यह भूमि जहाँ बूढ़ी होती है नारी, कणभर मधु का लोभ और इतनी विपत्तियां सारी। सहजन्या कहती है, उफ, ऐसी है घृणित भूमि, तब तो उर्वशी हमारी सचमुच ही कर रही नरक में जाने की तैयारी। तूने भी रंभे निर्घिन क्या बातें बता लाई, अब तो मुझे मही रौरव सी पड़ती दिखलाई है। गर्भभार उर्वशी मानवी के समान ढोएगी, यह शोभा यह गठन देह की, यह प्रकांति खोएगी। जो अयोनिजा स्वयं वही योनिज संतान जनेगी, यह सुरम्य सौरभ की कोमल प्रतिमा जननी बनेगी। किरणमयी यह परी करेगी यह विरूपता धारण, वह भी और नहीं कुछ केवल एक प्रेम के कारण। रंभा कहती है, हाँ, अब परियां भी पूजेंगी प्रेम देवता जी को, और स्वर्ग की विभा करेगी नमस्कार धरती को। जहाँ प्रेम राक्षसी भूख से क्षण क्षण अकुलाता है, प्रथम ग्रास में ही यौवन की ज्योति निकल जाता है, धर देता है भून रूप को दाहक आलिंगन से, छवि को प्रभाहीन कर देता ताप तप्त चुंबन से, पतझर का अपमान बना देता वाटिका हरि को, और चूमता रहता फिर सुंदरता की ठठरी को। इसी देव की बाहों में झुलसेंगी अब परियां भी, यौवन को कर भस्म बनेगी माता अप्सरियां भी। पुत्रवती होंगी, शिशु को गोदी में हलराएगी, मदिर तान को छोड़ सांझ से ही लोरी गाएगी, पहनेगी कंचुकी क्षीर से क्षण क्षण गीली गीली, नेह लगाएगी मनुष्य से देह करेगी ढीली। मेनका कहती है, पर रंभे, क्या कभी बात यह मन में आती है, माँ बनते ही त्रिया कहाँ से कहाँ पहुँच जाती है। गलती है हिमशिला, सत्य है गठन गेह की खोकर, पर हो जाती वह असीम कितनी पयस्विनी होकर। युवा जननी को देख शांति कैसी मन में जगती है, रूपमती भी सखी मुझे तो वही त्रिया लगती है, जो गोदी में लिए क्षीर मुख शिशु को सुला रही हो, अथवा खड़ी प्रसन्न पुत्र का पलना झुला रही हो। एक अप्सरा गुनगुनाती हुई उड़ती आ रही है। रंभा कहती है, अरे देख तो उधर, कौन यह गुनगुन कर गाती है, रंगी हुई बदली सी उड़ती कौन चली आती है। तुम्हें नहीं लगता क्या जैसे इसे कहीं देखा है। सहजन्या कहती है, धुत पगली, यह तो अपनी ही सखी चित्रलेखा है। सब कहती है, अरे चित्रलेखे, हम सब है यहाँ कुसुम के वन में, अरे जल्दी आ, सब लोग चले
उड़ होकर साथ गगन में भीग रही है वायु, रात अब बहुत अधिक गहराई। चित्रलेखा कहती है, रुको रुको क्षण भर सहचारियों, आई मैं यह आई। खेल रही हो यही अभी तक तारों की छाया में, स्वर्ग भूल ही गया तुम्हें भी मिट्टी की माया में। चित्रलेखा आ पहुंचती है। सौजन्या कहती है, तेज तेज सांसें चलती है, धड़क रही छाती है। चित्रे तू इस तरह कहाँ से थकी थकी आती है। चित्रलेखा कहती है, आज सांझ से सखी उर्वशी को न रंच भी कल थी। रूप पूर्वा से मिलने को वह अत्यंत विकल थी। कहती थी, यदि आज कांत का अंक नहीं पाऊंगी तो शरीर को छोड़ पवन में निश्चय मिल जाऊंगी। रोक चुकी तुम बहुत अधिक, अब और न रोक सकोगी। दिल में रखकर मुझे नहीं जीवित अवलोक सकोगी। भला चाहती हो मेरा तो वसुधा पर जाने दो, मेरे हित जो भी संचित हो भाग्य मुझे पाने दो। नहीं दिखती कहीं शांति मुझको, अब देव निलय में बुला रहा मेरा सुख मुझको, प्रिय के बाहुवलय में। स्वर्ग स्वर्ग मत कहो, स्वर्ग में सब सौभाग्य भरा है, पर इस महास्वर्ग में मेरे हित का क्या आज धरा है। स्वर्ग स्वप्न का जाल, सत्य का स्पर्श खोजती हूँ मैं, नहीं कल्पना का सुख जीवित हर्ष खोजती हूँ मैं। तृप्ति नहीं अब मुझे सांस भर भर सौरभ पीने से, उब गई हूँ दबा कंठ नीरव रहकर जीने से। लगता है कोई शोषित में स्वर्ण तरी खेता है, रह रह मुझे उठा अपनी बाहों में भर लेता है। कौन देवता है जो यो छिप छिप कर खेल रहा है, प्राणों में रस की अरूप माधुरी उड़ेल रहा है। जिसका ध्यान प्राण में मेरे यह प्रमोद भरता है, उससे बहुत निकट होकर जीने को जी करता है। यही चाहती हूँ कि गंध को तन हो उसे धरूं मैं, उड़ते हुए अदेह स्वप्न को बाहों में जकड़ूं मैं। निराकार मन की उमंग को रूप कही दे पाऊं, फूटे तन की आंगन और मैं उसमें तैर नहाऊं। कहती हूँ इसलिए चित्रलेखे, मत बेर लगाओ, जैसे भी हो मुझे आज प्रिय के समीप पहुंचाओ। सहजन्या कहती है, तो तुमने क्या किया। चित्रलेखा कहती है, अरे क्या और भला करती मैं, अरे क्या और भला करती मैं। कैसे नहीं सखी के दुसंकल्पों से डरती मैं। आज सांझ को ही उसको फूलों से खूब सजाकर सुरपुर से बाहर ले आई। सबकी आंख बचाकर उतर गई धीरे धीरे चुपके, फिर मर्त्य भुवन में, और छोड़ आई हूँ उसको राजा के उपवन में। रंभा कहती है, छोड़ दिया निसंग उसे प्रियतम से बिना मिलाए। चित्रलेखा कहती है, युक्ति ठीक है वही समय जिसको उपयुक्त बताए। अभी वहां आई थी राजा से मिलने को रानी, हमें देख लेती वे तो फिर बढ़ती वृथा कहानी। नृपकों पर है विदित उर्वशी उपवन में आई है, अतः
मिलन की उत्कंठा उनके मन में छाई है। रानी जो ही गई, प्रकट उर्वशी कुंज से होगी। फिर तो मुक्त मिलेंगे निर्जन में, विरहिणी वियोगी। फिर तो मुक्त मिलेंगे निर्जन में, विरहिणी वियोगी। रंभा कहती है, अरे एक रानी भी है राजा को। चित्रलेखा कहती है, तो क्या भय है। एक घाट पर किस राजा का रहता बंधा प्रणय है। नया बोध श्रीमंत प्रेम का करते ही रहते हैं। नित्य नई सुंदरताओं पर मरते ही रहते हैं। सहधर्मिणी गेह में आती कुल पोषण करने को। पति को नहीं नित्य नूतन मादकता से भरने को। किंतु पुरुष चाहता भिंगना मधु के नए क्षणों से। नित्य चूमना एक पुष्प अभिसिंचित ओस कणों से। जितने भी हो कुसुम, कौन उर्वशी सदृश पर होगा। उसे छोड़ अन्यत्र रमे, नृगहीन कौन नर होगा। कुल की ही हो जो भी, रानी उर्वशी हृदय की होगी। एकमात्र स्वामिनी नृपति के पूर्ण प्रणय की होगी। सौजन्या कहती है, तब तो अपर स्वर्ग में ही तू उसको धर आई है। नंदन वन को लुट ज्योति से, भू को भर आई है। मेनका कहती है, अपर स्वर्ग तुम कहो, किंतु मेरे मन में संशय है। कौन जानता है राजा का कितना तरल हृदय है। सखी उर्वशी की पीड़ा माना तुम जान चुकी हो। चित्रे पर क्या इसी भांति नृप को पहचान चुकी हो। तड़प रही उर्वशी स्वर्ग तजकर जिसको वरने को प्रस्तुत है, वह भी क्या उसका आलिंगन करने को। दहक उठी जो आग चित्र लेखे। अमर्त्य के मन में देखा कभी धुआं भी उसका, तूने मर्त्य भुवन में। चित्रलेखा कहती है, धुआं नहीं ज्वाला देखी है। ताप उभय दिक सम है। जो अमर्त्य की आग मर्त्य की जलन न उससे कम है। सुखामोद से उदासीन जैसे उर्वशी विकल है, उसी भांति दिन रात कभी राजा को रंच न कल है। छिप कर सुना एक दिन कहते हैं उन्हें, स्वयं निज मन से। वृथा लौट आया उस दिन उज्ज्वल मेघों के वन से। नीति भयती संकोचशील का ध्यान न टुक लाना था। मुझे त्रस्त उस सपने के पीछे पीछे जाना था। एक मूर्ति में सिमट गई किस भांति सिद्धियां सारी। कब था ज्ञात मुझे इतनी सुंदर होती है नारी। एक मूर्ति में सिमट गई किस भांति सिद्धियां सारी। कब था ज्ञात मुझे इतनी सुंदर होती है नारी। लाल लाल वे चरण कमल से, कुमकुम से, जावक से, तन की रक्तिम कांति शुद्ध। जो धुली हुई पावक से, जग भर की माधुरी अरुण अधरों में धरी हुई सी। आंखों में वारुणी रंग, निद्रा कुछ भरी हुई सी। तन प्रकांति मुकुलित, अनंत उषाओं की लाली सी। नूतनता संपूर्ण जगत की, संचित हरियाली सी। पग पड़ते ही फूट पड़े विद्रुम प्रवाल धूलों से। जहाँ खड़ी हो वही व्योम भर जाए श्वेत फूलों से। दर्पण जिसमें प्रकृति रूप अपना देख,
अपना देखा करती है। दर्पण जिसमें प्रकृति रूप अपना देखा करती है, वह सौंदर्य कला जिसका सपना देखा करती है। नहीं उर्वशी नारी नहीं आभा है निखिल भुवन की, रूप नहीं निष्कलुष कल्पना है सृष्टा के मन की। फिर बोले, जाने कब तक परितोष प्राण पाएगी। अंतराग्नि में पड़े स्वप्न कब तक चलते जाएंगे, जाने कब कल्पना रूप धारण कर अंग अंक भरेगी। कल्पकता जाने आलिंगन से कब तपन करेगी हरेगी। आह कौन सा मन पर यो मड़ सोने का तार सही है ताड़। आह कौन मन पर ये मड़ सोने का तार रही है। मेरे चारों ओर कौन चांदनी पुकार रही है। नक्षत्रों के बीज प्राण के नभ में बोने वाली और रसमयी वेदनाओं में मुझे डुबोने वाली, स्वर्गलोक की सुधे अरि ओ आभा नंदन वन की। किस प्रकार तुझ तक पहुँचाऊं पीड़ा में निज मन की। स्यात अभी तप ही अपूर्ण है, न तो भेद अंबर को। छुआ नहीं क्यों मेरी आहों ने तेरे अंतर को। पर मैं नहीं निराश, सृष्टि में व्याप्त एक ही मन है और शब्द गुण गगन रोकता रवका नहीं गमन है। निश्चय विरहाकुल पुकार से कभी स्वर्ग डोलेगा और नीलिमा कुंज हमारा मिलन मार्ग खोलेगा। मेरे अश्रु ओस बनकर कल्पद्रुम पर छाएंगे, पारिजात वन के प्रसून आहों से कुम्हलाएंगे। मेरी मर्म पुकार मोहिनी वृथा नहीं जाएगी, आज न तो कल तुझे इंद्रपुर में वह तड़पाएगी और वही लाएगी नीचे तुझे उतार गगन से। या फिर देह छोड़ मैं ही मिलने जाऊंगा मन से। सहजन्या कहती है, यह कराल वेदना पुरुष की मानव प्रणय व्रति की। चित्रलेखा कहती है, यही समुद्वेलन नर का शोभा है रूपमती की। सुंदर थी उर्वशी, आज वह और अधिक सुंदर है। राका की जय तभी लहर उठता जब रत्नाकर है। सहजन्या कहती है, महाराज पर बीत रहा इतना कुछ, तब तो रानी समझ गई होगी मन ही मन सारी गुड़ कहानी। सहजन्या कहती है, महाराज पर बीत रहा इतना कुछ, तब तो रानी समझ गई होगी मन ही मन सारी गुड़ कहानी। चित्रलेखा कहती है, कैसे समझे नहीं प्रेम छिपता है कभी छिपाए। कुल बामा क्या करे, किंतु जब यह विपत्ति आ जाए। प्रिय की प्रीति हेतु रानी कोई व्रत साध नहीं रही। प्रिय की प्रीति हेतु रानी कोई व्रत साध रही है। सुना आजकल चंद्र देवता को आराध रही है। सहजन्या कहती है, तब तो चंद्रानना चंद्र में अच्छी होड़ पड़ी है। तब तो चंद्रानना चंद्र में अच्छी होड़ पड़ी है। मेनका कहती है, यह भी है कुछ ध्यान, रात अब केवल 4 घड़ी है।
रंभा कहती है, अच्छा कोई तान उठाओ, उड़ो मुक्त अंबर में, भू को नभ के साथ मिलाए, चलो गीत के स्वर में। समवेत गान होता है। बरस रही मधुधार गगन से, पी ले यह रस रे। बरस रही मधुधार गगन से, पी ले यह रस रे। उमड़ रही जो विभा, उसे बड़ बाहों में कस रे। इस अनंत रसमय सागर का अतल और मधुमय है। डूब डूब फेनिल तरंग पर मान नहीं बस रे। दिन की जैसी कठिन धूप, वैसा ही तिमिर कुटिल है। रच रे रच झिलमिल प्रकाश, चांदनियों में बस रे। सब गाते गाते उड़कर आकाश में विलीन हो जाते हैं। प्रथम अंक समाप्त।